Hello students, today we will continue with our next topic, General Principles of Lending. Okay, yesterday we learned about loans and advances, definition, types of loans and advances. Okay, now we will start with the general principles of lending. Okay, yesterday we learned what is the mean by lender and borrower. Okay, borrower is a person who borrows the money. And lender is a person who lends the money or who gives the money. Okay. Now these principles are going. Now we are going to learn these principles from the point of view of bank because bank is a lender. Okay. Bank क्या करती है? Bank amount lend करती है मतलब देती है किसको borrower को. Okay. Bank lends the money to the borrower or to the customer. Okay. So they have to follow us. They have to see some principles. They have to follow some principles which are very useful for them in case of default, in case of any problem while lending a loan or while accepting the repayment of the loan. Okay. Now you start. These are the principles. The first is safety. Second, profitability. Third, liquid assets or liquidity. Fourth, purpose of loan. And the last one is margin. Okay, these are the principles of lending. That means when bank is lending a loan to customer, bank have to go through these all the points, these all the principles before accepting or before granting the loan to the customer. Okay, जब bank किसी को loan दे रहा है किसी भी customer को, ये सारे principles bank ने follow करने चाहिए. Because in case कोई भी problem हुआ तो bank को loss ना bank should not suffer any loss. Okay? The first point is safety. Have to keep collateral security against the amount, against the loan amount. Means safety. Okay? जब भी कभी bank loan provide करता है तो bank का सबसे first point होना चाहिए safety. Okay? So bank have to keep the collateral security. Now what is the mean by collateral? The security which bank have to keep with himself or with itself while lending a loan. Okay? Customer की कोई भी एक security, कोई भी एक assets जिसकी amount और जिसकी market value is same or more than the loan amount होनी चाहिए. वो asset और वो security bank को क्या करनी है, खुद के पास रखनी है जब तक उसको उसका repayment नहीं मिलता है. Okay? Second, value of the security must be higher than the loan amount. Okay? मैंने अभी बोला कि loan की जो amount है वो अमाउंट से ज्यादा ही सिक्योरिटी की वैल्यू होनी चाहिए, मार्केट वैल्यू होनी चाहिए. क्यों? इन केस ऑफ डिफॉल्ट ऑफ लोन, अगर लोन का डिफॉल्ट हो गया, नाउ व्हाट इज मीन बाय डिफॉल्ट, इन केस रीपेमेंट नहीं हुआ, बोरोअर ने या कस्टमर ने रीपेमेंट नहीं किया लोन का, तो बैंक क्या करेगी? बैंक कैसे उसका लॉस वसूल करेगी? बैंक कैन सेल दैट प्रॉपर्टी, दैट कोलैटरल सिक्योरिटी इन द मार्केट एंड रिकवर ऑल द अमाउंट. ओके, बैंक वो असेट सेल कर सकती है और जो कुछ भी अमाउंट उसे मिलने वाली है बैंक उसको एज अ लोन और एज अ रीपेमेंट ऑफ लोन खुद के पास रख सकती है. ओके, बैंकर शुड चेक द क्रेडिट वर्दीनेस ऑफ द बोरोअर. क्रेडिट वर्दीनेस मींस पोजीशन और फाइनेंशियल कंडीशन ऑफ द बोरोअर. जब बैंक किसी भी कस्टमर को लोन ग्रांट करेगा, बिफोर दैट बैंक हैव टू चेक हिज पोजीशन, हिज फाइनेंशियल कंडीशन ऑफ द बोरोअर. ओके, अगर बोरोअर की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है, बैंक शुड नॉट ग्रांट हिम एनी लोन. ओके, क्योंकि देयर इज अ रिस्क ऑफ डिफॉल्ट. फॉर एग्जांपल, एक पर्सन है, उसको लोन चाहिए ऑफ रुपीज 1 करोड़ और उसका मंथली इनकम है 10,000 रुपीज. इज ही एबल टू पे हिज मंथली इंस्टॉलमेंट्स? नो, बिकॉज उसका इनकम बहुत कम है और उसका लोन अमाउंट बहुत ज्यादा है. ओके, तो इस वक्त बैंक हैज टू टेक दिस प्रिंसिपल, दैट इज सेफ्टी. बैंक को सेफ्टी रखनी है तो बैंक क्या करेगी, एक कोलैटरल असेट रखेगी प्लस उसका क्रेडिट वर्दीनेस चेक करेगी. ओके, देयर आर 3 पॉइंट्स दैट बैंक कैन चेक द क्रेडिट वर्दीनेस ऑफ द बोरोअर. इट्स नोन एज अ 3 C's ऑफ बोरोअर. ओके, 3 C's ऑफ बोरोअर. द फर्स्ट इज कैरेक्टर, सेकंड कैपेसिटी एंड थर्ड इज कैपिटल. ओके, इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम बैंक क्या करेगा, व्हाइल लेंडिंग अ लोन बैंक हैव टू चेक दिस 3 C's और दे 3 points. Okay, the first is character, capacity and capital. Okay, first is character, borrower's willingness, reliability and trustworthiness to make the payment. Okay, the first point is character. हम लोग बोलते हैं character कैसा है. Okay,
बोरो मतलब कस्टमर की विलिंगनेस कितनी है, रीपेमेंट करने का विलिंगनेस होना चाहिए, रिलायबिलिटी ठीक है, और ट्रस्ट वर्दीनेस मतलब वो कस्टमर पे ट्रस्ट है कि नहीं टू मेक द पेमेंट। सेकेंड इज कैपेसिटी, वो कस्टमर की और वो बोरोअर की कैपेसिटी कितनी है टू मेक द पेमेंट, उसकी एबिलिटी क्या है, उसकी फाइनेंशियल पोजिशन कितनी है। कैपेसिटी में आप लोग देख सकते हैं कि उसके मंथली इनकम क्या है, अगर उसका बिजनेस है तो उसका नेट प्रॉफिट कितना है, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, टू मेक द पेमेंट। ओके, इफ ही इज लॉस कंटिन्यूसली लॉस है वो कंपनी में, उसका कंपनी में कंटिन्यूस लॉस है, ही इज नॉट एबल टू मेक द पेमेंट। ओके, दिस इज द कैपेसिटी एंड बैंक हैव टू चेक द कैपेसिटी ऑफ द बैंक ऑफ द कस्टमर बिफोर लैंडिंग अ लोन। ओके, द थर्ड पॉइंट इज कैपिटल, द वैल्यू ऑफ बोरोज असेट्स दैट कुड बी यूज टू रिपे द डेट। थर्ड पॉइंट कैपिटल कब आता है, जब उसका कैरेक्टर एंड कैपेसिटी चेक हुई है, उसके बाद उसको लोन पेमेंट किया, लोन दिया गया। बट इन केस ऑफ डिफॉल्ट, अगर उसने लोन रिपेमेंट नहीं किया और उसके पास पैसा भी नहीं देने के लिए ना, बैंक क्या करेगी, उसकी जो पर्सनल असेट्स हैं वो असेट्स बैंक क्या करेगी, सील करेगी, और उसके पर्सनल असेट बैंक के पास ट्रांसफर किए जाएंगे, और वो असेट सेल करके बैंक क्या करेगी, उसका जो जितना भी लोन का अमाउंट है वो जो अमाउंट रीपे करेगी। ओके, सो द कैपिटल मीन्स द वैल्यू ऑफ बोरोस असेट्स, बोरोस के जितने भी पर्सनल असेट्स है, बिजनेस असेट्स है, वो सारे असेट्स दैट कुड बी यूज टू रीपे द डेट। ओके, तो फर्स्ट पॉइंट हमने देखा सेफ्टी, सेफ्टी मतलब इन द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बैंक, जब भी कभी बैंक लोन प्रोवाइड करेगा टू एनी पर्सन, टू एनी कस्टमर और बोरोअर, बैंक हैव टू टेक फर्स्ट कोलैटरल सिक्योरिटी लेनी है, कोई भी एक असेट्स जिसकी अमाउंट और जिसकी मार्केट वैल्यू इज हायर देन द लोन अमाउंट, वो बैंक को खुद के पास रखती है जब तक ही गेट हिज रीपेमेंट। एंड सेकेंड, बैंक हैव टू चेक थ्री सीज ऑफ बोरोअर। ओके, थ्री सीज क्रेडिट वर्दीनेस के थ्री पॉइंट्स चेक करने हैं। द फर्स्ट पॉइंट इज कैरेक्टर, वो कैरेक्टर कैसा है, उसकी विलिंगनेस है कि नहीं, उसकी कैपेसिटी है कि नहीं। सेकेंड पॉइंट इज कैपेसिटी, उसकी कितनी कैपेसिटी है। एंड थर्ड पॉइंट इज हिज कैपिटल, इज द वैल्यू ऑफ असेट्स। ओके, द सेकेंड पॉइंट इज प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिटेबिलिटी मीन्स प्रॉफिट। ओके, बैंक मेन एम टू अर्न द प्रॉफिट, बैंक लोन प्रोवाइड करता है, बैंक डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, बैंक इन्वेस्टमेंट करता है, बट द मेन थिंग और मेन एम ऑफ द बैंक इज टू अर्न द प्रॉफिट। ठीक है, बैंक क्या करता है, प्रॉफिट अर्न करता है। ठीक है, प्रॉफिट रिक्वायर्स फॉर सैलरी ऑफ स्टाफ, इलेक्ट्रिसिटी बिल। नाउ बैंक प्रॉफिट अर्न करने की जरूरत क्या है, बैंक में हजारों लोग काम करते हैं, वहाँ पे कंप्यूटर्स यूज होते हैं, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना पड़ता है, ऐसे मेनी मोर चार्जेस है दैट बैंक हैव टू पे। ठीक है, और ये चार्जेस बैंक कहाँ से पे करता है, थ्रू प्रॉफिट। और बैंक प्रॉफिट कैसे अर्न करेगा, बाय एक्सेप्टिंग इंटरेस्ट फ्रॉम लोन। ओके, सो जब भी कभी बैंक किसी पर्सन को या किसी बोरोअर को लोन दे रहा है या किसी कस्टमर को लोन दे रहा है, तो बैंक को क्या चेक करना है, इसकी एबिलिटी चेक करनी है, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन चेक करनी है कि अगर ये लोन देने के बाद बैंक को प्रॉफिट हो रहा है या नहीं। अगर बैंक को प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो बैंक शुड नॉट गिव द लोन टू दैट पर्सन। ओके, दिस इज द मेन पर्पज ऑफ लेंडिंग लोन। ओके, क्योंकि बैंक का प्रॉफिट कब है, जब बैंक किसी भी पर्सन को लोन देगी, उससे जो इंटरेस्ट अर्न होगा वो बैंक का होगा प्रॉफिट, और वो इंटरेस्ट जब हाई होगा फ्रॉम इस लोन अमाउंट या कुछ इंटरेस्ट अर्न हो रहा है बैंक को, तभी बैंक का मेन एम जो है टू अर्न प्रॉफिट, ये सक्सेसफुल होगा। सो द प्रॉफिटेबिलिटी इज अ इम्पॉर्टेंट पर्पज फॉर लेंडिंग अ लोन। ओके, नेक्स्ट इज लिक्विडिटी और लिक्विड असेट्स। नाउ व्हाट इज लिक्विड असेट्स और लिक्विडिटी, लिक्विड असेट्स मीन्स असेट्स विच कैन ट्रांसफर इन टू कैश। ओके, ऐसे असेट्स विच कैन इजीली ट्रांसफर इन टू कैश, दैट मीन्स अगर वो असेट्स हम लोगों ने बैंक, अगर वो असेट्स बैंक में सेल किए तो बैंक को इजीली उसका कैश मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल, बैंक के पास कुछ गोल्ड है या बैंक के पास कुछ स्टॉक के पेपर्स है। ओके, अगर वो गोल्ड वो स्टॉक के पेपर्स बैंक ने मार्केट में सेल किए तो बैंक को इजीली उसकी कैश अवेलेबल हो रहा है। बट इंस्टेड ऑफ लोन, इस बैंक के पास अगर एक फर्म है या एक घर है, हाउस है, बैंक को इजीली सेल नहीं कर सकता, इट रिक्वायर्स मेनी लेंडिंग प्रोसेस और इट रिक्वायर्स अ लीगल प्रोसेस। ओके, सो दैट इज नॉट अ लिक्विड असेट्स। जब भी कभी बैंक किसी को लोन प्रोवाइड करेगा और उसके अगेंस्ट बैंक इज टेकिंग द कोलैटरल सिक्योरिटी, बैंक हैज टू चेक द लिक्विडिटी ऑफ दैट असेट्स। बैंक को क्या करना है, उसकी लिक्विडिटी चेक करनी है, लिक्विडिटी इज हाई और लिक्विडिटी इज लो। इफ द लिक्विडिटी इज हाई, दैट मीन्स असेट्स हैज प्योर वैल्यू इन मार्केट। फॉर एग्जाम्पल, बैंक ऐसी ही चीजें खुद के पास रखें और ऐसी ही चीजें एक्सेप्ट करें
as a collateral security which can easily sell it, which can easily marketable in the market. Okay, which can easily sell, which can easily transfer into cash. Okay, bank should take only such assets which can easily transfer into cash. Higher liquidity, bank will get high amount in case of default by borrower. Okay, for example, अभी मैंने बोला gold है, bank ने gold के against loan दिया. Okay, in case वो person ने loan repayment नहीं किया और वो customer ने loan repayment नहीं किया, वो bank क्या करेगी? वो जो gold है bank के पास रखा हुआ as a collateral security, वो जो वो gold bank क्या करेगी? Sold करेगी in market और bank उसका cash लेगी. Okay, bank वो gold के पास नहीं रखेगी, कितने साल रखेगी? बेटर बैंक क्या करेगी? वो सोल्व करेगी और उसके अगेंस्ट बैंक कैश लेगी. ओके, सो दैट मींस द गोल्ड हैज अ हायर लिक्विडिटी और बैंक के हायर लिक्विडिटी है, इसलिए बैंक को क्या मिलेगा? अच्छा अमाउंट मिलेगा इन केस ऑफ डिफॉल्ट बाय बोरोर. अगर डिफॉल्ट नहीं हुआ तो गोल्ड रिटर्न किया जाएगा, पर इन केस डिफॉल्ट हुआ तो बैंक को क्या करना पड़ेगा? वो असेट्स सेल करना पड़ेगा और अमाउंट लेनी पड़ेगी. क्लियर है? नेक्स्ट, पर्पज ऑफ लोन. ओके, जब बैंक कोई भी पर्सन को अगर लोन दे रही है, इट रिक्वायर्ड पर्पस, एक प्रॉपर पर्पस होना चाहिए, एक मेन होना चाहिए, एक रीजन होना चाहिए व्हाई द बोरोवर और व्हाई द कस्टमर इज टेकिंग अ लोन. ओके, द पर्पस ऑफ लोन इज इम्पोर्टेंट व्हाइल ग्रांटिंग अ लोन टू द बोरोवर. ओके, द पर्पस कैन बी प्रोडक्टिव एंड अनप्रोडक्टिव. दीज आर टू पॉइंट्स, प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव. नाउ व्हाट इज द मीन बाय प्रोडक्टिव? फॉर एग्जाम्पल, एक पर्सन और एक बोरोवर बैंक के पास जाता है फॉर द लोन, और उसके पास उसका रीजन है और उसका पर्पस है टू परचेज द हाउस. ओके, उसको क्या करना है? एक घर खरीदी करना है. ओके, सेकंड पर्सन बैंक के पास जाएगा और उसका पर्पस है टू स्टार्ट द न्यू फर्म और टू स्टार्ट द न्यू बिजनेस. ओके, तो किसका पर्पस प्रोडक्टिव है, किसका अनप्रोडक्टिव है? ओके, जिस पर्सन को हाउस खरीदी कर हाउस परचेज करना है, घर खरीदी करना है, उसका पर्पस होगा अनप्रोडक्टिव बिकॉज देयर इज नो इनकम या देयर इज नो प्रोडक्टिविटी, देयर इज नो प्रोडक्टिविटी इन दैट पर्पस. ओके, घर परचेज कर रहा है तो वो घर खुद के लिए होगा, उसके से कोई भी इनकम जनरेशन नहीं हो रहा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं हो रहा. बट सेकेंड, फॉर द सेकेंड कस्टमर, वो कस्टमर को क्या करना है? बिजनेस स्टार्ट करना है, न्यू फॉर्म स्टार्ट करनी है. ओके, तो उसका एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, वहाँ पे प्रोडक्शन होगा, मैन्युफैक्चरिंग होगा, वहाँ पे इनकम जनरेशन होगा. ओके, तो सेकंड पर्पस इज मोर प्रोडक्टिव. और बैंक क्या करेगा? प्रोडक्टिव पर्पस को क्या करेगा? मोर सेकंड पर्पस को मोर अटेंशन दिया जाएगा और उसको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा. ओके, तो प्रोडक्टिव मीन्स द पर्पस विच जनरेट्स इनकम. ओके, यहाँ पे दिया है फॉर एग्जाम्पल, ग्रांटेड लोन ग्रांटेड फॉर स्टार्टिंग अ न्यू इंडस्ट्री और न्यू फॉर्म. ओके, अनप्रोडक्टिव पर्पस इज अ पर्पस विच कैन नॉट जनरेट एनी इनकम. द नेक्स्ट पॉइंट इज मार्जिन. ओके, दिस इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. मार्जिन मीन्स डिफरेंस बिटवीन मार्केट वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी एंड द अमाउंट सैंक्शन बाय बैंक. दिस इज अ डेफिनेशन एंड यू हैव टू लर्न और यू हैव टू मग अप दिस डेफिनेशन. ओके, मार्जिन मीन्स डिफरेंस बिटवीन मार्केट वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी and the amount sanctioned by bank. Bank decides amount of margin on the basis of amount of loan, purpose of loan and the types of loan. Okay, margin कैसे decide किया जाता है? आपका amount क्या है loan का? आप क्यों कौन से purpose के लिए loan ले रहे हैं? और आपका amount का type क्या? What is it mean by type? That means short term, medium term, long term और secured or unsecured loan. Okay, this is one example. For example, Mr. Raj is taking a loan from bank. ओके, और बैंक से लोन ले रहा है और उसने क्या किया? एज अ कोलैटरल सिक्योरिटी उसका हाउस रखा है. हाउस की मार्केट प्राइस इज 50 लाख. उसके हाउस की मार्केट प्राइस है 50 लाख. ओके, अगेंस्ट दैट बैंक इज लेंडिंग अ लोन ऑफ रुपीज 46 लाख. ओके, मार्केट वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी इज 50 लाख और बैंक इज ग्रांटिंग अ लोन ऑफ रुपीज 46 लाख. ओके, द मार्जिन, हमने मार्जिन का डेफिनेशन देखा. द डिफरेंस बिटवीन मार्केट वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी दैट मीन्स 50 लाख an amount or loan amount sanctioned by a bank that is 46 lakhs means margin is 4 lakh. In dono ka jab difference hoga usko bolenge margin. Okay, this is basic examples. Mostly percentage mein margin decide kiya jata hai aur margin alag alag bank ka alag alag hoga, depend of amount of loan, your purpose of loan aur kaun se type ka loan aap le rahe ho uske upar.
Clear?